तो हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए कुछ खास लाया हूं। क्या आप अपनी वीडियोस को और बेहतर बनाना चाहते हैं? मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसी चीज जो आपकी वीडियो की क्वालिटी को सच में नेक्स्ट लेवल तक ले जा सकती है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं 500 से ज्यादा साउंड इफेक्ट्स की। ये आपकी एंगेजमेंट बढ़ाएंगे और आपके व्यूअर्स को जोड़े रखेंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा।